अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के बड़े शायर मुमताज़ अली मौलाई के बारे में। मुमताज़ अली मौलाई 1980 की पैदाइश, जो खैरपुर में पैदा हुए। सबसे पहले तो आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे दिलजोई के लिए हमारे चैनल यूट्यूब जियो अली मुराद को सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसी बहुत सी वीडियो हम आपकी तरफ पहुंचाते रहें। मुमताज़ मौलाई बचपन ही से उसको शायरी का बहुत शौक़ था, मगर हालात तंग होने की वजह से वो इतने भरपूर कामयाब ना होने सके। आस्ता आस्ता कामयाबी मिलती गई और इसी तरह इसका एक दोस्त था जिसने इसको दुबई का टिकट दिलाया। तो इसने वो कुछ अरसा वहाँ पर दुबई में ड्राइवरिंग की। फिर रात को जाकर वो अपनी शायरी लिखता रहता। फिर वो वहाँ से इन्होंने शेर व शायरी कि भेजा पाकिस्तान में, और पाकिस्तान जिस तरह के शमन अली मीराली, गुलाम हुसैन, फौजिया सुमरो, ऐसे बहुत ही अनगिनत फ़नकारों को इसने शायरी भेजी। आस्ता आस्ता इस तरह इसका नाम होता गया। मौलाई अपने काम के साथ अनगिनत शेर व शायरी भी लिखता रहा और वो अपने इन फ़नकारों को भेजता रहा। इसी तरह वो उसका शायर का हिसाब से बड़ा एक मकाम बन गया। और इसी तरह निगत नाज भी उसकी एक ज़िंदगी में आ गई, जिसी तरह के वो निगत नाज को अपनी दिल हार बैठा और इसका ख्याल बन गया कि मैं निगत नाज से शादी करूंगा और इसी तरह हम अपनी ज़िंदगी बनाएंगे। मगर ऐसा राज न हुआ दुनिया को। तो हम सारी दुनिया को तो मालूम था कि मुमताज़ मौलाई निगत नाज से बहुत ही मोहब्बत करता है, मगर निगत नाज ने अपने एल्बम्स तैयार करवाए, इससे शायरी इसने भरपूर उसको दी और हम एल्बम तैयार किया है। उसको अपनी शोहरत मकाम मिल गया निगत नाज को। फिर मुमताज़ मौलाई को अलविदा कह दिया। मुमताज़ मौलाई ने उसकी बेवफाई के हिसाब से बेहतरीन गमगीन जिस तरह के सिंगर बने, और वो उसने शायरी छोड़कर सिंगरी में लगा दिया। अब वो क्या करता है कि शायरी भी करता है और गमगीन वगैरह गाने भी कहता रहता है। आज तो कुछ हालात और हैं, तो मुमताज़ मौलाई अपनी ज़िंदगी में बहुत ही खुश है। वो गाने भी गाता है और शेर व शायरी भी करता है। उसका आला एक नाम बन गया, इसी वजह से वो एक आला फ़नकार हो गए। इसी तरह मैं आपको बता दूं कि इसकी कि एक बीवी भी है, जिस तरह के कुछ ही अरसा बाद इसने इस पर शिकायत और वो झूठी शिकायत थी। इसी तरह वो मुमताज़ मौलाई सुरखरू हुए। इसी तरह हमारे प्रोग्राम देखते रहे। आप लोगों की बहुत मेहरबानी।